तो फाइनली दोस्तों पहुंच चुके हैं बहुत ही खूबसूरत झरने के पास। इस टोल प्लाजे की हालत देखो भाई, जितने भी यहाँ पे स्पीड ब्रेकर है, रोड है, वो सारा टूटा फूटा हुआ है। तो फाइनली दोस्तों पहुंच चुके हैं दुर्घाटा देवी माता के मंदिर के पास। ये देख रहे हो भाई, ये जंगल का सीन देखो, क्या शानदार बड़े बड़े पेड़। वो देख रहे हो भाई, वहाँ पे एक लेडीज जा रही थी, वो उसका पता नहीं इतना तेज धार है वो बहने लगी। हेलो गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइज आज का मौसम काफ़ी शानदार किया हुआ है और इसीलिए हम लोग चल रहे हैं कहीं घूमने। तो वो आप लोगों को आगे चल के दिखाएंगे। फिलहाल मौसम देख सकते हो, ये मौसम काफ़ी शानदार किया हुआ है, चारों तरफ बादल, और सुबह पूरा रात भर आज बारिश हुआ है और पूरा सुबह तक बारिश हुआ है। सुबह लगभग 10-11 बजे के आसपास बारिश छोड़ा हुआ है। तो अभी चलते हैं घूमने, चलेंगे बरगमा साइड। एक मस्त सा झरना है और वहाँ पे एक मंदिर भी है, तो चल के आप लोगों को दिखाते हैं। फिलहाल खाना खा लेते हैं। आज मेरे घर पे स्पेशल बना हुआ है जिसको बोला जाता है डुबकी। तो डुबकी ये ज़्यादातर छठी वट्ठी में इस टाइम पे बनता है, बट हमारे यहाँ मेरे को पसंद है तो मैं बीच बीच में इधर उधर बोल के बनवा ही लेता हूँ। चलो अभी खाते हैं और सीधा निकलते हैं। मेरे साथ कुछ लोग और चल रहे हैं तो आगे चल के दिखाते हैं, पहले खाना खा लेते हैं। तो अभी आ गया है मेरा फेवरेट खाना और ये कुछ इस तरीके से है। ये है डुबकी, हमारे यहाँ डुबकी बोला जाता है, कढ़ी भी बोलते हैं इसको। और ये चावल, तो ये मेरे को बहुत पसंद आता है। उड़दा का दाल का ये बनता है और उड़दे के दाल का जो भी आइटम बनता है वो मेरे को ज़्यादातर पसंद ही आता है। तो चलो फटाफट खाते हैं और निकलते हैं यहाँ से। तो अभी जिस जगह पे जा रहा हूँ वो पूरा चारों तरफ पहाड़ों के बीच में है मंदिर और झरना। और अभी हमारे घर तरफ देखो कितना तगड़ा नदी आई हुई है। ये नदी में पूरा बाढ़ आ गया है। कुछ दिन पहले वाले ब्लॉग में देखे होंगे कि हल्का सा पानी था, अभी नदियों में देखो कितना तेज बाढ़ आ रहा है। तो गाइज अभी हम लोग निकल चुके हैं और भाई हल्की हल्की बारिश भी स्टार्ट हो गई है, बट हम लोगों को लेट हो गया जाने में। अभी शाम के देखो 3:30 बजने वाले हैं और अभी हम लोग पहुंचे भी नहीं हैं। और इधर देखो राजेश भी है, पीछे विनय और विजय पास में। यहीं से पेट्रोल थोड़ा डला लेते हैं क्योंकि गाड़ी लप लिप कर रही है और पता नहीं कहाँ तक जा पाएगी, तो फंस जाएंगे। और देखो बारिश स्टार्ट हो गई है, धीरे धीरे बारिश के बूंदे भी गिरना चालू हो गया है। तो उधर पूरा चारों तरफ जंगल है, जंगल में मस्त थोड़ा ठंडा ठंडा लगेगा भी, और उधर का व्यू भी काफ़ी मस्त आएगा। अभी शाम हो जा रहा है, थोड़ा अगर धूप भी रहता ना तो और मस्त लगता। चलो पहले तेल डला लेते हैं, उसके बाद यहाँ से निकलते हैं। ये देख रहे हो गाइस, जो गाड़ी सामने जा रही है इसके अंदर बारूद है। जो ब्लास्टिंग में बारूद यूज़ होता है ना, वैसे ही गाड़ियों में जाता है। हमारे घर तरफ जितनी भी माइंस है ऐसे ही पूरा लोड होके जाता है। और इसमें इतना सेंसिटिव है ये कि अगर कहीं से इसके अंदर चिंगारी उंगारी गया तो ये ख़तरनाक ब्लास्ट होगा। और ये देख सकते हो अभी जा रहा है ये माइंस में, वहीं पे ब्लास्ट होता है, फिर कोयला निकलता है। तो ये आ गया अपने बरगमा का टोल प्लाजा। और इस टोल प्लाजे की हालत देखो भाई, जितने भी यहाँ पे स्पीड ब्रेकर है, रोड है, वो सारा टूटा फूटा हुआ है। ये देख रहे हो, पता नहीं कब तक भर में ये रिपेयर होगा कि नहीं होगा। और कुछ इस तरीके से है बरगमा का टोल। हमारे यहाँ से जो गाड़ियाँ आसपास की चलती हैं उनका टोल नहीं लगता है, लेकिन जो दूर से गाड़ियाँ आती हैं उन सब का टोल कटता है। तो अभी हम लोग पहुँच गए हैं बरगमा रेलवे स्टेशन के पास। और यहाँ का देखो फ्लाईओवर का काम अभी इतना हुआ है, अभी लग रहा है इसको कंप्लीट होने में 5 साल से ऊपर न लग जाए, क्योंकि काफ़ी साल हो गया, 2-3 साल हो गया इसको बनते हुए, और अभी भी ये बन ही रहा है। ये अभी इसका नीचे का पोजीशन अभी पूरा तैयार हो गया है, बट अभी साइड में ये जो ऊपर लगता है इसके ऊपर जिस पे गाड़ियाँ चलती हैं वो अभी बनना बाकी है। और इधर का रोड देखो क्या हालत ख़राब है। तो अभी पहुँच गए हम लोग जहाँ से अंदर रास्ता जाता है। ये देखो यहाँ पर बोर्ड भी लिखा हुआ है, माँ दुर्घाटा देवी मंदिर जाने का रास्ता। और ये पूरा गाँव से होते हुए जाता है। और अभी देखो टाइम कितना हो गया है, 4:28 हो गए। हम लोगों को ये लग रहा है कि जाके कहीं ऐसा ना हो जाए कि पूरा अंधेरा हो जाए और हम लोग कुछ अच्छे से देख भी ना पाएँ। तो गाइज अभी हम लोग आ चुके हैं जंगल की तरफ। और भाई यहाँ का नज़ारा देखो, पीछे थोड़ा काला काला आ रहा है क्योंकि अभी पूरा अंधेरा होने वाला है। और ये देखो भाई पूरा पहाड़ ही पहाड़। अभी अगर बारिश होती ना तो और ख़तरनाक सीन दिखता। ये देखो पहाड़ ऊपर से दिख रहा है पूरा, और ऐसे ही करके नीचे जाने का रास्ता है। मंदिर एकदम लास्ट में नीचे की ओर है। तो अभी चलते हैं उधर भी, और इधर मस्त गाना वाना सुनते हुए हम लोग आ रहे हैं। तो चलो नीचे चलते हैं। और भाई पहाड़ों में आओ ना तो अलग ही तरीके का सुकून मिलता है। यहाँ पे इतना मस्त लग रहा है ना, बिल्कुल एकदम साइलेंट, कोई भी आवाज़ शोर नहीं, और बहुत सुकून टाइप से लगता है पहाड़ों में आओ तो। इसीलिए मेरे को पहाड़, नदी, नाला इस साइड घूमने में ज़्यादा मज़ा आता है। तो चलो अभी चलते हैं नीचे मंदिर की तरफ। तो ये देखो पहुंच चुके हैं। पहला मंदिर यहाँ से हनुमान जी का है, उसके बाद आगे इधर पूरा दुकानें हैं। इधर मेला वाला टाइप से भी है, ये दुकानें हैं जहाँ से प्रसाद उरसाद सारा चीज़ ले सकते हो। और काफ़ी सारे खिलौने की भी दुकानें हैं। तो वो रही सामने दुर्घाटा देवी जी का मंदिर, और इसी के बगल से भी रास्ता जाता है, इधर से भी रास्ता जाता है और नीचे मंदिर तरफ से भी रास्ता जाता है।
वाटरफॉल वाला। तो चलो गाइस चलते हैं अब मंदिर तरफ, थोड़ा मंदिर के पास, वहाँ से माता रानी के पास दर्शन कर लेते हैं, उसके बाद चलेंगे झरने तरफ। और भाई ये पूरा पहाड़ों के बीच में मंदिर है, मतलब पूरा चारों तरफ जंगल और पहाड़ों के आसपास मंदिर है। तो फाइनली दोस्तों पहुंच चुके हैं दुर्घाटा देवी माता के मंदिर के पास, और यहाँ पे देख सकते हो माता जी का मंदिर है। और ये देखो पूरा पहाड़ों के बीच में, जंगल के बीच में दुर्घाटा जी का, माता जी का मंदिर है। तो इसी के बगल से है रास्ता जाने का। अभी चलेंगे, इसके इस साइड में है झरना, झरना साइड, अरे उधर से नहीं है, इधर से है नीचे। तो चलो अभी चलते हैं। यहाँ पे देखो कुंड भी बना हुआ है, यहाँ पे सारा हवन वमन होता है और कुछ इस तरीके से है। तो इसी के बगल से रास्ता जाएगा झरना वाला। ये देखो कुछ इस तरीके से, ये देख रहे हो भाई, ये जंगल का सीन देखो क्या शानदार, बड़े बड़े पेड़ और इसी के बीच से होते हुए झरने वाला रास्ता। ये देख रहे हो गाइस, यहाँ पे कुछ लोग मछली मार रहे हैं। और ये देखो नदी का धार कितना तेज हो गया है, पानी बहुत तेज आ रहा है, बट ज़्यादा पानी नहीं, उनके गर्दन तक है। और यहाँ पे देखो लेडीज़ भी हैं, जेंट्स भी हैं, सब लोग मिलके पता नहीं मछली मार रहे हैं या कुछ पार कर रहे हैं। वैसे जाल तो लिए हुए हैं, मछली ही शायद मार रहे हैं। और ये जंगल देखो भाई, क्या शानदार जंगल में हम लोग आ गए हैं और अभी चल रहे हैं झरने की तरफ। वो देख रहे हो भाई, वहाँ पे एक लेडीज़ जा रही थी, वो उसका पता नहीं इतना तेज़ धार है, वो बहने लगी। वो उसको जो उसका आदमी है वो पकड़ा हुआ था, और वो देखो नहा कैसे रहा है उस पानी में, इतना गंदा पानी जा रहा है फिर भी वो डुबकी लगा रहा है, मछली पकड़ रहे हैं गाइस। तो देख रहे हो भाई कैसा रास्ता है, एकदम पूरा शक्कर गली टाइप है। भाई डरा दिए यार, सही में गिर रहे थे, गाड़ी गिर रहा था, फिसल गया था ना। अरे यार अच्छा खतरनाक डराया। तो अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं झरने के पास। कुछ इस तरीके से इधर का व्यू है, और यहाँ पे कुछ अंकल लोग मछली भी पकड़ रहे हैं, जाल वाल बिछाए हुए हैं। और ये देखो भाई पानी भी आ रहा है धीरे धीरे, बारिश तेज हो रहा है और ये पानी बहते हुए आ रहा है, ऊपर से पहाड़ों से पानी होते हुए इधर नीचे नीचे नदी में जाके मिल जाता है। बारिश भी बहुत बढ़िया हो रहा है, मस्त पानी की बूंदे भी हल्की हल्की गिर रही है, ज़्यादा ना हो, नहीं भीग जाएंगे, इतना है, इतना चल जाएगा। मस्त हम लोग थोड़ा ठंडे भी हो जाएंगे, अंदर से शरीर भी ठंडा हो जाएगा, निमोनिया भी पकड़ लेगा, फिर बजाएंगे हारमोनिया, इसके बाद हो जाएगा मलेरिया टाइफाइड। तो फाइनली दोस्तों पहुंच चुके हैं सिंगरौली के बहुत ही खूबसूरत झरने के पास, और क्या मस्त नज़ारा आ रहा है भाई, मस्त ठंडा ठंडा हवा भी चल रहा है और पानी भी मस्त हल्की हल्की बूंदे गिर रही है, तो एक नंबर लग रहा है। और कुछ इस तरीके से यहाँ का व्यू है, नज़ारा काफ़ी अच्छा है भाई, मज़ा आ रहा है यहाँ पे घूमने में। बट पानी तरफ नहीं जाएंगे हम लोग, पानी कभी भी बढ़ सकता है, ऊपर से पहाड़ों से पानी आता है, तो अगर दूर कहीं बारिश होगी तो अचानक से पानी बढ़ जाता है, जिसमें एक्सीडेंट टाइप से दुर्घटनाएं काफ़ी सारी होती हैं। तो इधर देख रहे हो कुछ लड़के ऊपर से बैठ गए हुए हैं इस पानी को क्रॉस करके, जो कि बिल्कुल सेफ़ नहीं है। और इधर हम लोग मस्त फ़ोटो वोटो क्लिक करा रहे हैं। तो गाइस अब हम लोग यहाँ से निकलते हैं, और अभी शाम भी होने वाला है, तो अंधेरा हो जाएगा, तो बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। उससे पहले, अंधेरा होने से पहले हम लोग निकल जाते हैं इधर से। और भाई नज़ारा तो काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी प्यारा है, बस बारिश की वजह से हल्की हल्की बारिश की बूंदें गिर रही है, इसके वजह से थोड़ा सा भीग गए हैं, कपड़े वपड़े थोड़ा थोड़ा भीग गए हैं। हेलो गाइस, कैसे हो मेरे चाहने वालों को, छपरी लोगों के साथ आ गए, छपरी यूट्यूबर। एकदम मजा आ रहा है, आनंद। ये देखो सुपरस्टार, ये देखो नज़ारा, देखो नज़ारा ये होता है। ये छपरी ब्लॉगर आ गए, 2 कौड़ी के, चेहरा दिखाओ, ये देखो। तो अभी वापस से फिर से आ चुके हैं अपनी गाड़ी के पास, और यहाँ से गाड़ी वाड़ी लेते हैं, उसके बाद चलते हैं सीधा घर की ओर। तो गाइस अभी घर पहुँच गया, और आज के इस ब्लॉग में बस इतना ही। आई होप आप सबको ये ब्लॉग पसंद आया, अगर पसंद आया तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं गाइस नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।